ये चेक करो भाई, मैंने ये जुगाड़ किया। थोड़ा बाइजर बड़ा होता तो पूरा का मोटो जीबी वाला एकदम जो अपन ने जुगाड़ किया था। ओ भाई साहब धीरे को मत उड़ा देना भाई। चलो लेट्स स्टार्ट गो, भगाते भाई को, चेक करते विंडोज। अभी कहीं 65 चल रही है। सो यार जैसा कि आपने देखा था, अपने जो वीडियो थी वो आधी अधूरी छोड़ी थी, क्योंकि यार आपके भाई को कुछ अर्जेंट काम था तो वहीं पे जाना था, और घर पर गेस्ट भी आ रखे थे, तो गेस्ट के सामने मैं क्या ही वीडियो बनाऊंगा। और बाकी अभी इस वीडियो में अपने को जो मैंने वो हेलमेट का जुगाड़ किया था, वो इस वीडियो में मैं आपको हेलमेट बताता हूँ, और उसकी जो नॉइज़ रहेगी वो कैसी आ रही है वो भी मैं अभी जाके आपको लाइव बताता हूँ मैं कि कैसी आ रही है कैसी नहीं आ रही है वॉइस। आप मेरे को बताना कमेंट में कि भाई वॉइस ठीक है या नहीं है, क्योंकि मुझे तो पता नहीं पड़ेगा गाइस। मैं जा रहा हूँ अभी आपका भाई जा रहा है टेस्ट के लिए, तो वॉइस देखते हैं विंड नॉइज़ कितनी आ रही है। तो अभी आई थिंक मेरे हिसाब से तो लगभग ठीक हो ही गई, अगर हो गई ठीक तो देख लेंगे। बाकी आपका भाई बाकी जुगाड़ी तो ही है गाइस, जुगाड़ करके बस कुछ भी करके विंड नॉइज़ का है जो विंड नॉइज़ तो अपने को क्लियर करना है गाइस। सबसे पहले मैं आपको हेलमेट दिखा देता हूँ, वो जो अपन ने जुगाड़ किया था, उसके बाद फटाफट जाएंगे और विंड नॉइज़ टेस्ट करेंगे। सो गाइस ये रहा अपना हेलमेट, चेक कर सकते हो आप। लुक चेक कराता हूँ, रुको। ये चेक करो गाइस, लुक देखो क्या ही प्यारा लगता है भाई। ये चेक करो, और आपके भाई ने ये जुगाड़ किया। ये एक मिनट बंद करके फिर लुक बता दूँगा आपको गाइस इसकी। ये चेक करो, आए एकदम मोटो जीबी वाला थोड़ा लगता है। पीछे का जो वाइज़र है बस थोड़ा सा छोटा रह गया, बाकी थोड़ा वाइज़र बड़ा होता तो पूरा का पूरा मोटो जीबी वाला एकदम हाई फाई वाला वो लगता हेलमेट। बाकी गाइस मैं इसमें बताता हूँ आपको जो अपन ने जुगाड़ किया था। ये चेक करो गाइस, जुगाड़ किया था अपन ने, ये चेक करो। पहले गाइस दिया था, ये पहला कपड़ा यहाँ तक था। आपके भाई ने वीडियो में पूरा बताया है, जिन्होंने वीडियो नहीं देखी वो जाके मेरे चैनल पे जाके वीडियो देख लेना। यहाँ से यहाँ तक का जुगाड़ किया था अपन ने, और माइक का भी जुगाड़ किया था। ये चेक करो गाइस, माइक लगा रखा अंदर की साइड, चेक करो माइक अंदर लग रखा अपना, ये रहा। सो माइक वगैरह सब अंदर फिट कर दिया है। अब शायद ही विंड नॉइज़ आएगी गाइस, पर जो भी है देखते हैं, अभी टेस्ट करते हैं। तो चलते हैं फटाफट इसकी टेस्ट करके आते हैं। जी बिल्कुल सर, ओके सर, ओके आ जाना ना आप कभी भी। हाँ भाई 1-2 दिन में, ठीक है बिल्कुल मेरे को बोल देना, मैं शूट करवा दूंगा आपका कंप्लीट। ऑलराइट गाइस चलते हैं अभी। ओ भाई साहब धीरे, मेरे को मत उड़ा देना भाई। ओह भाई साहब तगड़ा रोला भाई। अभी भाई चल सकते, आप देख सकते हो 43 चल रही है। आई होप कि वॉइस अच्छी आ रही होगी। बाकी यार गाइस ये देखो, अभी तो फ़िलहाल 43 ऐसी चल रही है, क्योंकि यार मुझे पता है कि विंड नॉइज़ की प्रॉब्लम आ ही रही होगी। क्या कर सकते हैं भाई, मैंने बहुत जुगाड़ किया गाइस, इतना तो शायद ही कोई करता होगा जुगाड़। मैंने इतने सारे जुगाड़ किए थे बट मेरे सारे जुगाड़ फेल हो गए गाइस यार। अब क्या करें यार। चलो लेट्स स्टार्ट गो, भगाते भाई को, चेक करते विंड नॉइज़। अभी आप देख सकते हो गाइस 57 60 61, ओ भाई अभी कहीं 65 चल रही है। भाई ये देखो ट्रैफिक, और ये सड़कें चेक करो भाई। ऐसी सड़कों पे तो भाई मैं क्या ही बाइक चलाऊं भाई। मेरे बाइक की पूरी भाई ऐसी कम तैसी हो रखी है सड़कों की भी। चेक करो भाई, इतने सारे गड्ढे और वड्ढे यार भाई।